हेलो दोस्तों, कैसे हो? आशा करता हूँ अच्छे होंगे। हम आए हैं छत के ऊपर। अभी बारिश का मौसम है काफ़ी, और हम आए हैं छत के ऊपर। ये मेरा न्यू ब्लॉग है, ज़रूर देख लेना, और अच्छा लगे तो सब्सक्राइब भी कर देना। जगत भाइयों को राम राम, भगत भाइयों को मेरा। देख सकते हैं सारा जंगल ही जंगल इधर है। मोर की आवाज़ आ रही है, मोर प्यारे प्यारे आवाज़ कर रहे हैं, और हम छत के ऊपर हैं। ये भाई इधर घुमाता अगर हूँ मैं तो इधर पूरा सिटी है ये। मोर की आवाज़ आ रही है आपको? अगर आए तो कमेंट में ज़रूर बताना कि मोर की आवाज़ आई है। मोर की आवाज़ आ रही है। रूपाली उसके अलग ब्लॉग बना रही है। परमात्मा की एक वाणी याद आ गई मुझे, बोलूँगा अगर। ये बात कहाँ की है, अगर किसको पता हो तो कमेंट में ज़रूर बताना, और अच्छा लगे तो सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। वो घर की मोह बताओ जो घर से जीव आया हो। वो घर की मोह बताओ जो घर से जीव आया हो। ब्रह्मा विष्णु महेश नहीं थे, नहीं थी मूल माया हो। रज और वीर दोनों नहीं थे, फिर जीव कहाँ से आया? इसके बारे में अगर पता हो तो कमेंट में ज़रूर बताना। वाह।